क्या आपको पता है, सड़क पर पड़ा सिगरेट का टुकड़ा किसी चिड़िया के बच्चे की जान बचा सकता है। असल में जब इंसान सिगरेट पीकर उसका टुकड़ा फेंक देता है तो कई चिड़िया उसे उठाकर अपने घोंसले में ले जाती हैं। आप सोच रहे होंगे, कचरे का घोंसले में क्या काम? तो राज है निकोटिन। सिगरेट में मौजूद ये केमिकल एक तरह का नेचुरल पेस्टिसाइड होता है। जब ये टुकड़े घोंसले में रहते हैं तो वहां के कीड़े और पैरासाइट्स मर जाते हैं। इससे चिड़िया के छोटे छोटे बच्चे सुरक्षित रहते हैं। मतलब इंसानों का फेंका हुआ कचरा चिड़ियों के लिए बन जाता है सुरक्षा कवच।